हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका रैंडम रिव्यूज़ में। आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं एक ट्विन बेल टेबल अलार्म क्लॉक की। ऑलमोस्ट वैसे तो ये अनबॉक्स्ड ही है, दिखाई तो दे रही है कि कैसी है, लेकिन फिर भी। अच्छा, इसके राइट साइड पे हमें कुछ नहीं मिलेगा, बॉक्स पे पीछे भी कुछ भी नहीं मिलेगा। एक तरफ इस पे मेड इन चाइना लिखा हुआ है, मेड इन चाइना का लोगो है। नीचे भी कुछ भी नहीं है और ऊपर इसके कलर बता रखा है कि ये गोल्डन कलर में है और 8819 ये शायद उनका कोई कोड होगा। तो बिना देरी किए चलिए खोलते हैं इसको। कोई टेपिंग वेपिंग नहीं है। और ये है भैया हमारी अलार्म क्लॉक। तो ये इसकी ऊपर घंटी दी गई है, एक छोटा सा हथौड़ा दिया गया है जो इसके बेल्स पे लगेगा। पीछे एक बटन दिया गया है, आई थिंक ये लाइट जलाने के लिए है। और ये अलार्म सेट करने के लिए, ये अलार्म की सुई देखिए आप मूव कर रही है। और ये है टाइम सेट करने के लिए। इसमें अभी कोई सेल नहीं आया है। तो और ये एक स्विच दिया गया है, ये अलार्म ऑन या ऑफ करने के लिए है। और इसमें सेल अभी कोई नहीं दिया गया है, तो सेल हम डाल देंगे। इसमें DC 1.5 वोल्ट डबल ए साइज़ का सेल डलता है। तो भैया इसमें ड्यूरा सेल हमने डाल दिया है और ये चलने लग गया। देखिए इसकी खास बात ये है कि इसकी जो सेकंड वाला हैंड है, यानी सेकंड वाली सुई है, वो मूव कर रही है, टिक टिक करके नहीं, लेकिन वो एक फ्लो में चल रही है, कंटिन्यूसली मूव कर रही है। यानी कोई साउंड ये सुई इसकी कोई साउंड प्रोड्यूस नहीं करेगी। और ये लाइट मैं आपको दिखा देता हूँ। ये दिन में तो ये बहुत थोड़ी सी लाइट दिख रही है, लेकिन रात में आई एम श्योर ये अच्छे से दिखाई देगी। ऊप्स, इसको रखने में थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। तो ये हमारी घड़ी चल रही है। अब जैसे मैंने लाइट्स बंद कर दी हैं आसपास की, तो देखिए ये एक मतलब डिसेंट अमाउंट ऑफ लाइट प्रोड्यूस करती है इसकी LED जो है। यानी कि आप अगर आप रात को उठ के अगर आप टाइम देखना चाहेंगे तो ये आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं करेगी आँखों में, जैसा कि हमारा मोबाइल करता है। तो अब इसकी आवाज़ सुन लेते हैं। ये हम स्विच इसका पहले इसको अलार्म सेट कर लेते हैं। तो जैसा अभी 10:15 का टाइम दिखा रही है, तो अलार्म ये सेट किया और ये ऑन किया करते हैं। ओह, आवाज़ जो है इसकी काफ़ी तेज़ है। कम से कम पड़ोसी भी उठ जाए इस आवाज़ से, तो साथ वाले कमरे में अगर कोई सो रहा है तो। और मुझे लगता है ये जो स्टूडेंट्स हैं या जिनको सुबह उठने में दिक्कत होती है, सुबह उठ नहीं पाते मोबाइल से भी, तो उनके लिए ये बेस्ट चीज़ है। क्योंकि फ़ोन का जो है वो 1 मिनट बज के स्नूज़ हो जाता है, बजती रहेगी ये देखिए। जब तक आप इसको बंद नहीं करेंगे ये काफ़ी देर तक बजेगा, कम से कम 10-15 मिनट 20 मिनट। तो इतनी देर में मुझे नहीं लगता कि कोई इसकी आवाज़ सुनते सुनते सो सकता है। तो या तो आप इसको बंद करने के लिए उठना ही पड़ेगा इसके लिए। तो आप अब इसे किसी स्टूडेंट को या किसी अपने फ्रेंड को जो अभी काफ़ी अच्छी स्टडीज़ कर रहा है या जिसको इसकी ज़रूरत है, उन लोगों को ये गिफ्ट कर सकते हैं। तो एक बार और इसकी हम आपको साउंड सुनाते हैं। अभी जैसे हाथ में थी तो आवाज़ कुछ हद तक डैम्प हो जाती है, दब जाती है। तो ये इसको हम टेबल पे रख के इसको सुनते हैं। देखिए इसकी वाइब्रेशन से ये अपने आप मूव भी कर रही है। जैसे एक नोकिया का पहले फ़ोन होता था, वाइब्रेशन मोड पे मूव करता था टेबल पे रखने से। तो इसके बहुत फ़ायदे हैं। मतलब इसके एक तो टिक टिक की आवाज़ नहीं करती है, और दूसरा इसका जो साउंड है वो तो बहुत ही बढ़िया है। तो थम्स अप इसके लिए। चलिए आखिर में एक बार इसके साइज़ की और बात कर लेते हैं, क्योंकि जब मैं परचेज़ कर रहा था तो मुझे साइज़ की थोड़ी सी दिक्कत हो रही थी, समझ नहीं आ रहा था कि कितना साइज़ होगा इसका। तो ये ज़्यादा बड़ी नहीं है। स्केल मेरे पास है, मैं दिखाता हूँ आपको। जो इसकी हाइट है वो इसकी 5 इंच है। तो अमेज़ोन पे यही लिखा था कि इसका साइज़ है 5 इंच होगा, लेकिन उससे पता नहीं लग रहा था कि हाइट की बात कर रहे हैं या डायल की विड्थ। तो भैया इसकी जो हाइट है वो 5 इंच की है, और जो इसका डायल का डायमीटर है वो लगभग 3 इंच है, 3 इंच का डायल है।
तो ये एक मतलब एक टेबल अलार्म क्लॉक के हिसाब से ठीक है, बहुत ज़्यादा बड़ी भी नहीं है और बहुत ज़्यादा छोटी भी नहीं है। हालांकि इसकी चौड़ाई जो है वो थोड़ी सी ज़्यादा है, बट चलेगा, शायद इसके जो मैकेनिज़्म है उसकी वजह से इसकी हाइट ऐसी हो रही है। तो दोस्तों ये स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छी चीज़ है और इसकी कीमत अमेज़ोन पे सिर्फ 550 रुपये है। अगर आप स्टूडेंट हैं और पंक्चुअलिटी के साथ पढ़ना चाहते हैं तो इसको ज़रूर ख़रीदें। और कैसा लगा ये वीडियो, ये रिव्यू हमारा, इसमें कुछ सुझाव, कुछ फीडबैक अगर आप देना चाहें तो कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। और इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना मत भूलें अपने दोस्तों के साथ, और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं आपके लिए तरह तरह के रैंडम रिव्यूज़ लेके आता रहूँगा। तब तक हंसते रहिए, खुश रहिए और जुड़े रहिए रैंडम रिव्यूज़ से। धन्यवाद।